तो अभी मैं यहाँ पे गिलहरियों को बिस्किट खिला रहा था और थोड़े गिलहरियों को खिला दिया तो फिर गिलहरियाँ चली गई थी। एक गिलहरी और थी, उसको भी मैं खिलाने वाला था। वो आने ही वाली थी कि इतने में एक बड़ी चिड़िया आई, बाज जैसी, और मेरे हाथ से छीनने की कोशिश की। तो मैं तो चौंक गया, अचानक से बहुत पास से गई और मेरे यहाँ नाखून मार के चली गई। बिस्किट तो नीचे गिर गया, उसको भी कुछ नहीं मिला।